पहले खाना खा लो तसल्ली से, रीलें बाद में देख लेना। नमक यार, नमक नहीं डाला क्या इसमें? जा नमक लिया, थोड़ा सा लेके आइयो। यार ये दाल बनाई है, इसमें मक्खन तो डाला नहीं। जा जब मक्खन लेके आ दोबारा। नहीं आ रहा था बिना मक्खन के। ये लो चटनी क्या बनाई है यार, इतनी मिर्च? यार ये रोटी ना, मैंने आपको ना रील भेजी है बहुत अच्छी, देखना जरा।